दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने फोन के साउंड प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हो, अपने फोन के वॉल्यूम को आप कैसे बढ़ा सकते हो। क्योंकि दोस्तों काफी टाइम ऐसा होता है कि जब हमारे पास कोई भी इनकमिंग कॉल आता है, हमारे पास कोई भी कॉल आता है तो दोस्तों वॉल्यूम काफी स्लो हो जाता है, रिंगटोन काफी स्लो सुनाई देता है या बजता ही नहीं है। और जब हम उस कॉल को रिसीव कर लेते हैं तो दोस्तों ऊपर वाले स्पीकर से आवाज काफी स्लो निकलता है या आवाज आता ही नहीं है। तो दोस्तों अब आप बहुत ही आसानी से इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हो। और दोस्तों आप में से काफी सारे लोगों ने कमेंट किया था कि हमारे फोन का जो वॉल्यूम है वो काफी स्लो हो चुका है, जब भी हम कोई भी गाने वगैरह प्ले करते हैं तो आवाज काफी स्लो सुनाई देता है, या जब भी कोई भी कॉल आता है तो रिंगटोन काफी स्लो बजता है। जब हमने मार्केट से नया फोन खरीदा था उस टाइम फोन का वॉल्यूम, फोन का आवाज काफी तेज था, लेकिन जैसे जैसे फोन को यूज कर रहे हैं आवाज काफी स्लो होता जा रहा है। तो दोस्तों आप इन सभी प्रॉब्लम्स को हमेशा के लिए ठीक कर सकते हो। तो आज का ये वीडियो आप सभी के लिए काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है, जरूरी है, इसलिए वीडियो को पूरा जरूर देखना। और दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अब चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों फोन के वॉल्यूम को बढ़ाने के लिए, साउंड प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए आपको अपने फोन में कुछ बातों का ध्यान रखना होगा। ठीक है, आपको अपने फोन के सेटिंग में जाना है। फोन के सेटिंग में जाने के बाद, फोन के सेटिंग को ओपन करने के बाद दोस्तों आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन, आपको इस पर टैप करना है। ठीक है, आपको इस पर टैप करना है। फर्स्ट नंबर पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा वाइब्रेट ऑन रिंग, आपको इसको ऑन करके रखना है। ठीक है, इसको आपको ऑन कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपको यहां पर काफी सारे ऑप्शन मिलेंगे। आपको एक ऑप्शन मिलेगा मीडिया, इसको हमेशा फुल करके रखना है। ठीक है, रिंग टोन को हमेशा फुल करके रखना है, नोटिफिकेशन को फुल करके रखना है, इसके बाद आपको अलार्म को भी फुल करके रखना है। आपको इन चारों को हमेशा फुल करके रखना है। ठीक है, इस बात का आपको हमेशा ध्यान रखना है। इसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है, नीचे आपको स्क्रॉल करना है। दोस्तों अब आपको यहां पर डॉल्बी एटमॉस का ऑप्शन मिलेगा। ठीक है, आपको इस पर टैप करना है। दोस्तों आपको यहां पर 4 ऑप्शन मिलेंगे। ठीक है, आपको 4 ऑप्शन मिलेगा, आपको हमेशा स्मार्ट पर टिक करके रखना है। ठीक है, आपको अपने फोन में यह काम हमेशा करके रखना है। ठीक है, तभी आपके फोन का जो वॉल्यूम है वो तेज रहेगा। इसके बाद दोस्तों आपको कुछ और बातों का ध्यान रखना है, आपको कुछ और बातों का ध्यान रखना है। मान लो कि आपके पास इनकमिंग कॉल आता है। ठीक है, आपके पास कॉल आता है और दोस्तों आवाज सुनाई नहीं दे रहा है, ऊपर वाले स्पीकर से बिल्कुल भी आवाज नहीं आ रहा है, नीचे जो स्पीकर है उससे आवाज काफी स्लो निकल रहा है, काफी स्लो आवाज आ रहा है। ठीक है, तो दोस्तों आपको क्या करना है, आपको ब्रश लेना है। ठीक है, आपको ये वाला ब्रश लेना है, ऊपर जो स्पीकर का ग्रिल है, ठीक है, उसको साफ करना है। आपके फोन में जो ऊपर स्पीकर है दोस्तों आपको उसको क्लीन करना होगा, क्योंकि दोस्तों हम लॉन्ग टाइम से अपने फोन को यूज कर रहे होते हैं और स्पीकर के ग्रिल में डस्ट के पार्टिकल चले जाते हैं, जिस वजह से जो होल होता है, ठीक है, जो छेद होता है वो ब्लॉक हो जाता है। और दोस्तों इस वजह से आवाज बाहर नहीं निकल पाता है, आवाज काफी स्लो सुनाई देता है। तो आपको ब्रश से उसको हल्के हाथ से इस तरह साफ करना है, तभी दोस्तों आवाज बाहर आएगा। काफी सारे लोग क्या करते हैं कि अपने फोन को दुकान पर ले जाकर दे देते हैं। ठीक है, और उनसे बोलते हैं कि हमारे फोन का स्पीकर खराब हो चुका है, आवाज नहीं आ रहा है, तो वो लोग ब्रश से सिर्फ साफ करके आपसे पैसे ले लेते हैं। ठीक है, तो आपको ब्रश लेना है और ऊपर के स्पीकर को इस तरह साफ कर देना है। आपको देखना है कि जो होल है वो ब्लॉक तो नहीं है, और दोस्तों अगर होल ब्लॉक है तो आवाज कैसे आएगा आप खुद ही सोच सकते हो। तो सिंपली आपको जो होल है उसको क्लीन करना होगा, ब्रश से आप हल्के हाथ से कर सकते हो, और दोस्तों आपके फोन का जो स्पीकर है उसका ग्रिल साफ हो जाएगा, आवाज बहुत ही आसानी से बाहर आने लगेगा। क्योंकि दोस्तों कॉलिंग के टाइम पर आवाज बिल्कुल भी सुनाई नहीं देता है या आवाज काफी स्लो बाहर निकलता है, और यह प्रॉब्लम इसी वजह से होता है, स्पीकर का ग्रिल दोस्तों ब्लॉक हो जाता है, डस्ट पार्टिकल इकट्ठे हो जाते हैं और इस वजह से आवाज बाहर नहीं निकल पाते। तो सबसे पहला काम आपको यही करना है कि ब्रश से इसको साफ कर देना है। ठीक है, इसके बाद आपको इस स्पीकर को भी क्लीन करना है। ठीक है, अगर आप स्पीकर में देखोगे तो दोस्तों डस्ट इकट्ठा हो गया होगा, उसको भी आपको ब्रश से हल्के हाथ से साफ कर देना है। आपके फोन का जो आवाज है वो बढ़ जाएगा, और मैं आपको गारंटी देता हूं कि आप इस तरीके से अपने फोन के आवाज को बढ़ा सकते हो, आप अपने फोन की आवाज को बूस्ट कर सकते हो। ठीक है, इसके बाद आपको
एक और चीज चेक करना है, ठीक है, एक और चीज चेक करना है। आपको फोन के सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहां पर डू नॉट डिस्टर्ब का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। आपको सर्च कर लेना है डू नॉट डिस्टर्ब। दोस्तों आपको यहां पर डू नॉट डिस्टर्ब का ऑप्शन मिलेगा। हो सकता है कि आपके फोन में डू नॉट डिस्टर्ब वाला सेटिंग ऑन हो, और दोस्तों अगर यह सेटिंग आपके फोन में ऑन होगा तो आवाज बिल्कुल भी बाहर नहीं निकलेगा। अगर कॉल वगैरह आएगा तो दोस्तों रिंगटोन नहीं बजेगा, ठीक है। तो आपको हमेशा इसको ऑफ करके रखना है, इसको बंद करके रखना है, ठीक है। अब दोस्तों अगर आपके फोन का जो वॉल्यूम है, आवाज है, वो काफी ज्यादा कम है, बहुत ज्यादा स्लो है, आप अगर गाने वगैरह सुनते हो या यूट्यूब पर मूवी देखते हो, वीडियो देखते हो, आवाज सुनाई नहीं देता है, तो दोस्तों आप एक थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को यूज कर सकते हो। आपको प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको यहां पर सर्च करना है वॉल्यूम बूस्टर। आपको वॉल्यूम बूस्टर सर्च करना है, ठीक है। दोस्तों आपको यहां पर यह एप्लीकेशन मिलेगा, आपको इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है, वॉल्यूम बूस्टर गुडेव, ठीक है। आपको इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। दोस्तों एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने के बाद इसको ओपन करना है, ठीक है। इसमें ज्यादा सेटिंग वगैरह नहीं है, आपको एप्लीकेशन को ओपन करना है। जब आप एप्लीकेशन को ओपन करोगे दोस्तों हाफ स्क्रीन पर एप्लीकेशन ओपन होगा, ठीक है। इसके बाद आपको इसको बूस्ट कर देना है, इसको आपको इस तरह बूस्ट कर देना है, ठीक है, और आपको होम पेज कर देना है, ठीक है। ये बैकग्राउंड में एप्लीकेशन रन करता रहेगा, और दोस्तों आपके फोन का जो वॉल्यूम है वो मैं आपको बता दूं कि काफी तेज हो जाएगा। इसका नुकसान भी है कि अगर आप इसको 60% से ऊपर बढ़ाते हो, अगर आप इस एप्लीकेशन से आवाज को 60% से ज्यादा बढ़ाते हो दोस्तों, हो सकता है कि आपके फोन का जो स्पीकर वो फट जाए। तो इसलिए आपको सिर्फ 60% तक इसको बूस्ट करना है, ठीक है। 60% तक आवाज को बढ़ाना है। आप यहां पर देख सकते हो जो लिमिट है वो 60 पर सेट है, आप इसको 60% तक बढ़ा सकते हो, ठीक है। अगर आप सेटिंग में जाकर इसको ज्यादा बढ़ाओगे तो स्पीकर खराब हो जाएगा। आपको सेटिंग में जाना है। यहां पर दोस्तों आपको मैक्सिमम अलाउड बूस्ट का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर टैप करना है। और दोस्तों आप यहां पर देख सकते हो लिमिट 60 पर सेट है, आपको इससे ज्यादा नहीं बढ़ाना है, ठीक है। 60 से ऊपर नहीं करना है। अगर आप 70 कर देते हो, 80 कर देते हो या 100 कर देते हो दोस्तों, आपके फोन का जो स्पीकर है वो फट जाएगा। तो आपको मैक्सिमम इसको 60 पर ही सेट करना है, ठीक है। 60 से ज्यादा नहीं करना है। आप यहां पर देखोगे तो दोस्तों वार्निंग भी आपको शो होगा कि आप इसको 60 से ज्यादा मत बढ़ाना, नहीं तो आपके फोन का जो स्पीकर है वो खराब हो जाएगा। इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी होगी। तो दोस्तों सिर्फ आपको ये काम अपने फोन में करना है, और मैं आपको गारंटी देता हूं कि आप अपने फोन के आवाज को बहुत ही आसानी से बढ़ा सकते हो। कॉलिंग के टाइम जो आवाज की प्रॉब्लम होती है, साउंड की प्रॉब्लम होती है, उसको भी आप फिक्स कर सकते हो। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं ऐसे ही नॉलेजफुल वीडियोस बनाता रहता हूं। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।